Good morning, students. From last session, we have started Unit 4, Business Services. And in that session, we have discussed about what is business services, nature of business services, and difference between goods and services. And we have also discussed about banks and types of banks and its function. Now, in this session, we will discuss about types of bank accounts and banking services. Types of bank accounts. There are five types of bank accounts: fixed deposit account, current account, saving account, recurring deposit account, and multiple option deposit account. Basically, we open account in the bank for depositing the money or for withdraw the money or for getting other services. First is saving account. Saving account, basically it encourages the people for saving. The interest paid by bank on these deposit is as decided by RBI. Saving account is the account meant for people who wish to save a part of their income to safeguard the future and earn interest on the savings. The main objective of saving account is to promote savings. Saving account can be opened with a minimum initial deposit. The varies from bank to bank. अब एक public bank में आप 1000 rupees से 2000 rupees से saving bank खुलवा सकते हैं और एक private bank में जैसे कि HDFC है उसमें minimum आपको 10,000 rupees से saving account खुलवा सकते हैं. And there is no restrictions on number and amount of deposits. And withdrawals from the account can be made either by signing a withdrawal form or by issuing a check. चाहे तो आप चेक से पैसे निकलवा सकते हैं या फिर साइन करके एक विड्रॉल फॉर्म वहाँ पर होता है वो फिल करके आप निकलवा सकते हैं. एंड द रेट ऑफ इंटरेस्ट पेबल इज़ वेरी नॉमिनल ऑन सेविंग अकाउंट और इसका इंटरेस्ट रेट काफ़ी नॉमिनल होता है एंड दैट इज़ लेस देन फिक्स डिपॉजिट अकाउंट. नेक्स्ट इज फिक्स डिपॉजिट अकाउंट. द टर्म फिक्स्ड इन फिक्स डिपॉजिट सिग्निफाइज दैट मनी इज डिपॉजिट इन दिस अकाउंट फॉर अ फिक्स पीरियड एंड डिपॉजिटर गेट्स अ फिक्स डिपॉजिट रिसिप्ट. The receipt contains the name of depositor, the amount deposited, the rate of interest, and the period for which the deposit is made. अब suppose कीजिए आपने 5 lakh का fixed deposit account खुलवाया है तो उसके आपको evidence के लिए bank आपको एक receipt देगा. उस receipt में आपका name, आपने कितना amount deposit करवाया है, आपको कितना rate of interest मिलेगा और कितने time के लिए. Suppose कि 5 years के लिए आपने करवाया है तो वो सब कुछ उस पर mention होगा. The money deposited in this account earn maximum interest. If the depositor needs this money before the completion of the deposit time period, then banks refund this money to him after charging some penalty. अब आपने suppose कि 5 years के लिए करवाया fixed deposit account और आपको 5 years से पहले पैसे की ज़रूरत पड़ गई. आपने suppose कि after 3 years you want to take your money, तो bank उसमें कुछ penalty लगाकर पेनल्टी मीन्स कि अगर आपको सपोज़ कीजिए आफ्टर 3 years जो आपकी मनी की वैल्यू जो है दैट विल बी अ 6 lakh तो आपको 6 lakh rupees नहीं मिलेंगे. बैंक उसमें से कुछ पेनल्टी 5,000-10,000 कट करके आपको 5,90,000 rupees देगा. तो जो आपके जो 5 और 10,000 जो आपके कटे हैं दैट इज़ अ पेनल्टी. द लोंगर पीरियड ऑफ डिपॉजिट द हायर विल बी द रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट. नेक्स्ट इज करंट अकाउंट. करंट अकाउंट इज़ बेसिकली ओपन्ड बाई बिजनेस मैन हु हैव अ नंबर ऑफ रेगुलर ट्रांजेक्शन विद द बैंक बोथ डिपॉजिट एंड विदड्रॉल्स. अगर आप बिजनेस करते हैं तो एक दिन में आपके पास 10% से आपसे पेमेंट लेनी है, आपने 10% को पेमेंट देनी है और आप उसे चेक से दे रहे हैं या पेमेंट चेक से ले रहे हैं तो इन करंट अकाउंट द अमाउंट कैन बी डिपॉजिट एंड विदड्रॉल एट एनी टाइम विदाउट गिविंग एनी नोटिस. देर इज़ नो रिस्ट्रिक्शंस ऑन द नंबर एंड अमाउंट ऑफ ट्रांजेक्शंस बट बैंक डू नॉट पे एनी इंटरेस्ट ऑन दीज अकाउंट्स. एक तो इस अकाउंट में हमें कोई इंटरेस्ट नहीं मिलता. इसमें हमें क्या फैसिलिटीज मिलती है कि हम एक दिन में हमारे जो नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन जितनी मर्जी हो सकती हैं, जितनी मर्जी बार आप पैसा डिपॉजिट करवा सकते हैं और जितनी मर्जी बार आप मनी विड्रॉ करवा सकते हैं. तो इट इज़ ऑल्सो नोन एज डिमांड डिपॉजिट. नेक्स्ट इज रिक्योरिंग डिपॉजिट अकाउंट. दिस अकाउंट इज ओपन बाई दोज हु वॉन्ट टू सेव रेगुलरली फॉर अ सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम एंड अर्न अ हायर इंटरेस्ट रेट. ये बेसिकली होता तो फिक्स डिपॉजिट की तरह ही है बट फिक्स डिपॉजिट में हम लमसम अमाउंट इकट्ठा जमा करवा देते हैं. बट इन दिस टाइप ऑफ अकाउंट अ डिपॉजिटर यूजली डिपॉजिट अ फिक्स अमाउंट एवरी मंथ. हम हर महीने एवरी मंथ हम एक फिक्स अमाउंट डिपॉजिट करवाते हैं एंड दीज काइंड ऑफ डिपॉजिट्स आर मोस्ट सुटेबल फॉर पीपल हु डू नॉट हैव लमसम अमाउंट ऑफ सेविंग्स बट सेव अ स्मॉल अमाउंट
every month. This money cannot be withdrawn before the expiry of a fixed term except in certain conditions. And the amount of interest which is received on the money deposit in this account is redeposited along with the प्रिंसिपल. इसमें जो हमें हर महीने जो इंटरेस्ट मिलता है वो हमारा ऐड होता रहता है. और ये भी जैसे कि हमने 5 ईयर्स के लिए या 10 ईयर्स के लिए हमने अकाउंट खुलवा दिया तो उससे पहले हम इसको पैसे को नहीं निकलवा सकते. एंड दिस अकाउंट अट्रैक्ट्स हायर इंटरेस्ट इन द कंपैरिजन टू अदर अकाउंट्स लाइक द फिक्स डिपॉजिट अकाउंट. इस अकाउंट में हमें सेविंग अकाउंट के कंपैरिजन में ज़्यादा इंटरेस्ट रिसीव होता है. नेक्स्ट इज मल्टीपल ऑप्शन डिपॉजिट अकाउंट. मल्टीपल ऑप्शन डिपॉजिट अकाउंट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ सेविंग बैंक अकाउंट एंड फिक्स डिपॉजिट अकाउंट. ये सेविंग बैंक का और फिक्स डिपॉजिट का मिक्स होता है. MOD अकाउंट इंटरलिंक्स द सेविंग बैंक अकाउंट्स विद अ डिपॉजिट अकाउंट एंड एनी अमाउंट इन एक्सेस ऑफ प्री डिटरमाइंड अमाउंट इज ऑटोमेटिकली ट्रांसफर टू अ फिक्स डिपॉजिट अकाउंट. इट मीन्स हर एक बैंक ने एक सेविंग अकाउंट की लिमिट जो है वो रखी होती है और जैसे ही उस डिपॉजिटर की अकाउंट होल्डर्स की वो लिमिट क्रॉस हो जाती है तो उस लिमिट से जो ज़्यादा पैसा उसके अकाउंट में होता है बैंक ऑटोमेटिकली उस मनी को फिक्स डिपॉजिट में कन्वर्ट कर देता है. फॉर एग्जांपल सपोज़ कीजिए अगर एक बैंक की सेविंग अकाउंट की जो लिमिट कितनी है 5 लाख, हम यहाँ पर एग्जाम्पल ले रहे हैं, और अगर मान लीजिए ए पर्सन है उसके अकाउंट में 7 लाख रुपीज़ हो गए हैं तो बैंक क्या करेगा, 5 लाख तक तो उसके पैसे कहाँ पर रहेंगे, सेविंग अकाउंट में, और जो 5 लाख से ऊपर कितने हो गए, 2 लाख, क्योंकि टोटल मनी कितनी उसकी है सेविंग अकाउंट में 7 लाख, और 5 लाख बैंक ने लिमिट बना रखी है तो 2 लाख वो बैंक ऑटोमेटिकली क्या करेगा, उसको फिक्स डिपॉजिट अकाउंट में कन्वर्ट कर देगा. इसको अकाउंट होल्डर को क्या फ़ायदा होगा, अकाउंट होल्डर विल स्टार्ट अर्निंग नॉर्मल FD रिटर्न्स ऑन दैट पार्ट ऑफ मनी. वो एक तरह से FD में उसको ज़्यादा इंटरेस्ट मिलना स्टार्ट हो जाएगा. और इफ़ द अकाउंट होल्डर्स वॉन्ट्स टू विदड्रॉ द मनी थ्रू ATM और चेक मोर देन द अमाउंट लाइंग एज कैश इन द बैंक अकाउंट देन द फिक्स डिपॉजिट इज ब्रोकन इमिडिएटली. अब मान लीजिए उसको 2 साल के बाद 6 लाख रुपीज़ की जरूरत पड़ी तो ऑटोमेटिकली जो उसकी FD है वो टूट जाएगी क्योंकि उसे सेविंग में कितने पड़े हैं 5 लाख रुपीज़, और उसके जो 2 लाख रुपीज़ FD से उठ के वहाँ पर कहाँ पर आ जाएंगे, वो मनी विदड्रॉ कर लेगा तो उसके अकाउंट में 1 लाख रुपीज़, और वो क्या बन जाएगा आपका सेविंग अकाउंट. और बैंक जो एक लिमिट डिसाइड करती है सेविंग अकाउंट में दैट इज़ कॉल्ड threshold limit. So these are the 5 types of bank account. Next topic is banking services. Ek bank hame kya kya services deta hai. First is bank draft. Bank draft is an order issued by a bank on any branch of the same bank to pay the specified amount to the person named in it. Ye bank draft kya hota hai, jaise hamara check hota hai waise aapka bank draft hota hai, lekin bank draft jo sabse hame advantages kya hai, ye kabhi hamara dishonor nahi hota. और बैंक ड्राफ्ट करते हैं जिसके नाम पर हमने इशू करा है, जिसको हमने मनी देनी है उसके अकाउंट में डायरेक्टली जमा हो जाता है. अब सपोज़ कीजिए आपने DU में एडमिशन लेना है तो DU वाले कहते हैं कि हमें आपने जो फीस है बैंक ड्राफ्ट से देनी है, और वो मेंशन कर देते हैं कि कौन कौन से बैंक का वो ड्राफ्ट एक्सेप्ट करते हैं, क्योंकि हर एक बैंक का दूसरे बैंक के साथ टाई अप होता है. तो आपने अगर सपोज़ कीजिए वो कहते हैं कि हमें HDFC बैंक का हमें क्या चाहिए, बैंक ड्राफ्ट, आपका HDFC में अकाउंट नहीं है तब भी आपका बैंक ड्राफ्ट बन जाएगा. सपोज़ कीजिए आपने 20,000 रुपीज़ जमा करवाने हैं, आप 20,000 रुपीज़ लेके जाएंगे बैंक में और आप वहाँ पर बोलेंगे कि हमें ड्राफ्ट बनाना है, DU के जो रजिस्ट्रार है उसके नाम बनवाना है, तो दे विल मेक अ बैंक ड्राफ्ट, और साथ में वो कमीशन भी चार्ज करेंगे, और कमीशन वेरीज करती है बैंक टू बैंक. एंड सेकेंडली अगर आपका बैंक में अकाउंट है HDFC में तो फर्स्ट ऑफ ऑल दे विल चेक कि आपके अकाउंट में 20,000 रुपीज़ हैं या नहीं, देन दे विल मेक अ बैंक ड्राफ्ट. तो दीज आर द मीनिंग ऑफ बैंक ड्राफ्ट. फीचर्स ऑफ बैंक ड्राफ्ट, बैंक जो है इसमें कमीशन चार्ज करता है एंड इट इज़ लेस रिस्की फॉर क्रेडिटर्स एज इट हैज़ नो डेंजर ऑफ बीइंग डिसऑनर. इसमें डिसऑनर के हमारे चांसेस काफ़ी कम होते हैं. एंड द व्हेन द कस्टमर रिक्वेस्ट अ बैंक ड्राफ्ट इशूइंग बैंक विदड्रॉ द ड्राफ्ट. वो आपको एक ड्राफ्ट बना के दे देंगे एंड इट इज़ ड्रॉन बाई वन ब्रांच ऑफ अ बैंक और अनदर ब्रांच ऑफ द सेम बैंक एट सेम अदर प्लेसेस. इट इज़ ऑल्सो नोन एज डिमांड ड्राफ्ट. नेक्स्ट इज बैंकर्स चेक, इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड पे ऑर्डर. बैंकर्स चेक आपका जो बैंक ड्राफ्ट की तरह ही होता है, बस इसमें डिफरेंस क्या है कि जो बैंकर्स चेक इट इज़ पेबल विद इन अ टाउन, जो कि हम टाउन के अंदर ही पे करते हैं दैट इज़ अ बैंकर्स चेक, और बैंक ड्राफ्ट जो होता है दैट इज़ अ आउट ऑफ द टाउन. दिस इज इशूड बाई बैंक फॉर लोकल पर्पज एंड अ बैंक ड्राफ्ट इज इशूड बाई बैंक फॉर अ आउट स्टेशंस.
and the commission charged by bank on pay order is slightly less than the commission on bank drafts. So these are the banker's check. Next is bank overdraft. It refers to facilities in which a customer is allowed to overdraw his current account up to an agreed limit. Basically, bank overdraft is facilities given to the businessman. Bank overdraft करते हैं कि जितने आपके account में पैसे हैं, आप उससे ज़्यादा money निकलवा सकते हैं. ये आपकी जो facility है, basically हम businessman को देते हैं और हर एक businessman को उनकी financial condition के हिसाब से, financial status के हिसाब से जो banks हैं उनको ये facilities देता है. It is also called temporary loan और इसके लिए जो bank जो उनके ऊपर interest भी charge करता है. For example, अगर एक मान लीजिए ए बिजनेसमैन है और बी भी बिजनेसमैन है, तो ए के अकाउंट में 50,000 है, तो बैंक ने उसको 30,000 की फैसिलिटी दे रखी है कि बैंक उसको 30,000 की हेल्प करेगा शॉर्ट टर्म के लिए. अब ए ने किसी को पेमेंट करनी है 70,000 की, तो ए के अकाउंट में 50,000, बाकी 20,000 को इज़ पेबल बाई बैंक. तो दैट इज़ कॉल्ड बैंक ओवरड्राफ्ट. जो एक्स्ट्रा जो मनी है जो बैंक देता है और बैंक इसके ऊपर फिर इंटरेस्ट चार्ज करेगा. और जब एक अकाउंट्स में पैसे आएंगे, मनी डिपॉजिट होगी, तो बैंक ऑटोमेटिकली वो मनी उसमें से कट कर लेगा. नेक्स्ट इज़ कैश क्रेडिट. इट इज़ अ शॉर्ट टर्म कैश लोन टू अ कंपनी ओनली अगेंस्ट अ सिक्योरिटी फॉर रीपेमेंट एंड सिक्योरिटी लाइक शेयर्स, स्टॉक, बॉन्ड्स. क्रेडिट लिमिट इज सैंक्शनड एंड द अमाउंट इज क्रेडिटेड इन हिज अकाउंट. The borrower may withdraw any amount with his credit limit. Interest is charged on the amount actually withdrawn. Cash credit facility is helpful in meeting day-to-day working capital needs. ये basically working capital needs को पूरा करने के लिए companies use करती है. Next is e-banking. E-banking means banking through electronic media. It is also known as internet banking. It is also known as online banking, an electronic payment system that enables customer of a bank or other financial institutions to conduct a range of financial transaction via internet. There is no human operator to respond to the need of the customers. Internet banking means any user with a PC and a browser can get connected to the bank's website to perform any of the virtual banking functions and avail of any of the bank's services. The range of services offered by e-banking includes EFT, electronic funds transfer, ATM, automated teller machine, and POS, point of sale, electronic data interchange, EDI, and credit cards, electronic or digital cash. In the recent times, there has been a growth of internet and e-commerce which has changed everyday life. तो जो ATM, POS, EDI, इसको हम नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे. तो टुडे वी हैव डिस्कस्ड अबाउट टाइप्स ऑफ बैंक अकाउंट्स एंड बैंकिंग सर्विसेज इन डिटेल. थैंक यू स्टूडेंट्स.